नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 2D एनिमेशन विद फन में। दोस्तों, कार्टून स्टोरी सीरीज़ की पार्ट नंबर 20 है। इस वीडियो में दोस्तों हम देखेंगे कि हम अपनी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करें, उसको कैसे एडिट करें और उसको एनिमेट सीसी में कैसे इनमें इंपोर्ट करें। तो चलिए देखते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, ओपन करते हैं एनिमेट सीसी को। ठीक है, देखिए हमारा एनिमेट सीसी ओपन हो गया है। दोस्तों, हमें जो है सबसे पहले जो है वॉइस चाहिए। तो उसके लिए जो है हम सबसे पहले अपनी एक आवाज़ को रिकॉर्ड कर लेते हैं। उसके लिए जो है हम चलते हैं, आपको आवाज़ रिकॉर्ड करके दिखाते हैं। उसके लिए हम जो है अपने मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ गए हैं और अपनी वॉइस जो है रिकॉर्ड कर लेते हैं। उसके लिए जो है हमने प्ले स्टोर से एक वॉइस रिकॉर्डर ऐप डाउनलोड कर लिया है। ठीक है, क्योंकि हम अपने डिफ़ॉल्ट जो मोबाइल में रिकॉर्डर होता है उससे रिकॉर्डिंग नहीं करेंगे, क्योंकि उसका जो फॉर्मेट है वो दूसरा होता है और जो हमें फॉर्मेट चाहिए वो .wav में चाहिए। इसके लिए जो है हमने प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड कर लिया है। देखिए, वॉइस रिकॉर्डर। ठीक है, इन सभी ऐप की लिंक जो है दोस्तों हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जिससे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और अपने टेलीग्राम चैनल की लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से जो है चैनल से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ से जो है अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करते हैं। उससे पहले जो है हम देखिए इस ऐप को ओपन करते हैं और इसकी सेटिंग में आके हम यहाँ से देखिए ये रिकॉर्ड फाइल टाइप जो है इसके फॉर्मेट को बदल के .wav में कर देंगे। ठीक है, उसके बाद जो है हम रिकॉर्डिंग स्टार्ट करेंगे। हेलो दोस्तों, ये एक डेमो रिकॉर्डिंग है। इस रिकॉर्डिंग में हम आपको अपनी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करें, उसे कैसे एडिट करें और उसको एनिमेट सीसी में कैसे इंपोर्ट करें, इसके बारे में देखेंगे। ठीक है, देखिए हमारी जो है यहाँ पे आवाज़ जो है रिकॉर्ड हो गई है 21 सेकेंड की। ठीक है, हम इसको सेव कर लेते हैं। हम यहाँ पे जो है कुछ भी नाम दे देते हैं, डेमो 1। ठीक है, ओके करके जो है इसको जो है हमारी देखिए ये फाइल मैनेजर में जो है हमारी ये फाइल सेव हो गई है। ठीक है, अब हम चलते हैं फाइल मैनेजर में। इसकी रिकॉर्डिंग को जो है हम ओपन करते हैं। देखिए यहाँ रिकॉर्डिंग, और हम देख लेते हैं हमारी रिकॉर्डिंग कहाँ आई हुई है। देखिए यहाँ पे है रिकॉर्डर में .demo1.wav, ये हमारी रिकॉर्डिंग है दोस्तों। और हमें जो है इसे अब एडिट करना है। हम जो है अपने फ़ोन से भी इसको एडिट कर सकते हैं और अपने कंप्यूटर से भी ऑडासिटी सॉफ्टवेयर के थ्रू जो है इसे एडिट कर सकते हैं। ठीक है, तो हम पहले फ़ोन देखते हैं, फ़ोन में कैसे एडिट करेंगे इसको। देखिए हमने पहले से ही प्ले स्टोर से जो है एक ये लेक्सस ऑडियो एडिटर करके ऐप जो है डाउनलोड करके रखा हुआ है। ठीक है, हम जो है इसी ऐप में जो है अपने ऑडियो को एडिट करेंगे। उसके लिए जो है हम यहाँ से आके इसको ओपन करेंगे, ओपन विथ लेक्सस ऑडियो पे। देखिए हमारी ये वॉइस जो है यहाँ पे ओपन हो गई है। ठीक है, हम इसको जो है एडिट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अभी जो ये मेरी वॉइस है रिकॉर्डिंग मतलब है, इसमें आगे और इसके पीछे जो है कुछ अननेसेसरी जो है ब्लैंक पार्ट है, इसको हम जो है एडिट कर लेते हैं। तो ये जो पॉइंटर दिख रहा है इसको जो है हम यहाँ से जो है सेट कर लेंगे। जो भी पार्ट हमें काटने हैं, ऑडियो में से निकालने हैं, उसको इस प्रकार देखिए हम सेट कर लेंगे। और यहाँ पे जो है कट का ऑप्शन है, इस पे जाके जो है हम कट कर देंगे, तो हमारी वो जो भी सिलेक्शन रहेगा वो कट जाएगा। इसी प्रकार जो है हम इसके पीछे के भी जो है इसको भी सेट कर लेते हैं इस प्रकार और कट कर लेते हैं इसको। ठीक है, देखिए हमारी ये ऑडियो जो है बिल्कुल एडिट हो गई है। इसमें अब मुझे कुछ भी कट नहीं करना है। अगर आप चाहें दोस्तों तो बीच में भी अगर कोई पार्ट आपको कट करने हैं वो भी कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों देखिए यहाँ पे 3 डॉट पे जाके इफ़ेक्ट में जाकर आप इसको
नॉर्मलाइज़ कर लीजिए, जिससे कि जो है हमारी आवाज़ जो है कहीं तेज़ और कहीं धीमी होगी तो वो एक बराबर नॉर्मलाइज़ हो जाएगी। ठीक है, इस प्रकार हमारी जो है फ़ोन में ऑडियो एडिट हो जाएगी। और जब एडिट हो जाए तो उसको यहाँ से सेव, देखिए यहाँ पे आके सेव कर लेंगे और यहाँ से आप नाम दे सकते हैं उसका, और फॉर्मेट जो है चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मेट हैं, लेकिन हमको जो है सेकंड नंबर का ये WAV फॉर्मेट चाहिए। हम यहाँ से सेव कर लेते हैं। ठीक है, इस प्रकार जो है हमारी ये फ़ोन में जो है हमारी ऑडियो जो है एडिट हो गई है। ठीक है, अब जो है हम अपने ऑडासिटी सॉफ्टवेयर में भी कैसे एडिट करेंगे वो देख लेते हैं। उसके लिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। ठीक है दोस्तों, हम जो है अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गए हैं। ठीक है, देखिए ये ऑडासिटी करके एक सॉफ्टवेयर आता है दोस्तों, जिसमें हम अपनी ऑडियो को जो है एडिट कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर को जो है हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे जो है दिया हुआ है आपको, जहाँ से आप इसको कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे इंस्टॉल करेंगे, सभी चीज़ें हमने बताई है। तो आप एक बार मेरे टेलीग्राम चैनल से इसको जो है देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं। तो देखिए हमने पहले से जो है ऑडासिटी सॉफ्टवेयर ओपन करके रखा है। हम जो है इसको डिलीट कर देते हैं। ठीक है, और हमारी ये ऑडियो है जिसको हमने रिकॉर्डिंग की थी अपने मोबाइल फ़ोन में से, हम डेटा केबल के थ्रू जो है कंप्यूटर में ले लिए हैं। ठीक है, अब इस ऑडियो को जो है हम ऑडासिटी में कैसे एडिट करते हैं वो आपको दिखाते हैं। तो इस फाइल को जो है हम ड्रैग करके अपने ऑडासिटी सॉफ्टवेयर में ले चलते हैं। ठीक है, इस प्रकार भी हम ड्रैग कर सकते हैं इसको, या फिर जो है हम यहाँ फाइल में जाके यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं ऑडियो से। ठीक है, देखिए हमारी ये ऑडियो आ गई। एक बार हम आपको ऑडियो सुना देते हैं। हेलो दोस्तों, ये एक डेमो रिकॉर्डिंग है। इस रिकॉर्डिंग में हम आपको अपनी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करें, उसे कैसे एडिट करें और उसको एनिमेट सीसी में कैसे इंपोर्ट करें, इसके बारे में देखेंगे। ठीक है, हमने जो है ये हमारी आवाज़ है। हमें देखिए इसमें अननेसेसरी पार्ट जो है वो कट करके निकालने हैं। तो उसके लिए जो है हम इसको कट कैसे करेंगे, तो हम जो है माउस के लेफ़्ट बटन से क्लिक करके इस प्रकार जो है हम सिलेक्शन बनाएंगे। ठीक है, देखिए हमारा ये जो वाइट हो गया पोर्शन, ये सिलेक्शन हो गया है। इसको हम एडिट में जाके ये देखिए कट है, या कीबोर्ड से आप Ctrl+X प्रेस करेंगे तो ये कट हो जाएगा। ठीक है, और इसी प्रकार जो है हम पीछे का भी पोर्शन जो है Ctrl+X करके जो है कट कर देते हैं। ठीक है, देखिए हमारा जो है पोर्शन जो भी अननेसेसरी था वो कट हो गया है। आप चाहें तो बीच में से भी जो भी आपको कट करना है वो आप कट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जो है हम Ctrl+1 प्रेस करके सभी का जो है सिलेक्शन बनाएंगे दोस्तों, या फिर आप जो है इस प्रकार जो है सिलेक्शन बना सकते हैं। कीबोर्ड माउस के लेफ़्ट बटन को क्लिक करके ड्रैग करेंगे इस प्रकार, तो ये सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, हम ये जो है इफ़ेक्ट जो है इफ़ेक्ट में जाएंगे और देखिए यहाँ से वो वॉल्यूम और कंप्रेसर है, यहाँ से जो है नॉर्मलाइज़ कर देंगे। ठीक है, तो इसको अप्लाई कर देंगे जिससे मेरी आवाज़ जो है नॉर्मलाइज़ हो जाएगी बिल्कुल। और अगर आप इसमें से जो है नॉइस रिडक्शन करना चाहें तो सभी को सिलेक्शन करके इफ़ेक्ट में जाके आप यहाँ से जो है इसके पिच को भी बदल सकते हैं। और देखिए नॉइस रिडक्शन है ये, तो यहाँ से नॉइस रिडक्शन भी कर सकते हैं। और गेट नॉइस प्रोफाइल, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा जो है ये नॉइस रिडक्शन हो गया है। इस प्रकार जो है हमारी ये कंप्लीट ऑडियो बन गई है, पर हम आपको सुना देते हैं। हेलो दोस्तों, ये एक डेमो रिकॉर्डिंग है। इस रिकॉर्डिंग में हम आपको अपनी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करें, उसे कैसे एडिट करें और उसको एनिमेट सीसी में कैसे इंपोर्ट करें, इसके बारे में देखेंगे। ठीक है, हेलो दोस्तों। ठीक है, अब देखिए हमारी ये कंप्लीट ऑडियो एडिट हो गई है। इसको जो है हमें एक्सपोर्ट करने के लिए जो है फाइल पे जाएंगे और एक्सपोर्ट पे जाएंगे, और देखिए ये हमें .wav में चाहिए, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ से जो है हमें फ़ाइल नेम पूछ रहा है, तो हम यहाँ से जो है रीनेम कर लेते हैं इसको ऑडासिटी। ठीक है, और ऑडासिटी ऑडियो .wav और डेस्कटॉप पे सेव करते हैं और यहाँ से जो है सेव करते हैं।
तो देखिए ये एक डायलॉग खुल के आएगा, आप यहाँ से ओके कर देंगे तो ये हमारी जो है वॉइस जो है रिकॉर्ड हो जाएगी। ठीक है, देखिए हमारी ये जो है ऑडासिटी ऑडियो करके एक फ़ाइल आ गई है रिकॉर्ड की हुई। ठीक है, इस फाइल को जो है हम अपने एनिमेट सीसी में इंपोर्ट करेंगे दोस्तों। तो चलिए हम एनिमेट सीसी ओपन करते हैं। देखिए हमने एनिमेट सीसी ओपन किया और यहाँ से जो है एक न्यू लेयर लिया है और यहाँ पे जो है हम आएंगे, अपनी ऑडासिटी वाली जो ऑडियो है इसको जो है हम इस प्रकार ड्रैग करके एनिमेट सीसी के अंदर लाएंगे और यहाँ पे कैनवा पे जो है ला के छोड़ देंगे। देखिए हमारी जो यहाँ पे हम फ्रेम क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ तक F5 प्रेस करके। तो देखिए हमारी जो है ऑडियो यहाँ पे आ गई है। देख लेते हैं शायद और ऑडियो हो अगर तो और फ्रेम क्रिएट कर लेते हैं। अभी जो है हमारी जो है यहाँ पे यहाँ तक हम ऑडियो फ्रेम क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ तक जो है हमारी ऑडियो है। हम एक बार आपको जो है ऑडियो को प्ले करके दिखाते हैं, इंटर करते हैं। हेलो दोस्तों, ये एक डेमो रिकॉर्डिंग है। इस रिकॉर्डिंग में हम आपको अपनी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करें, उसे कैसे एडिट करें और उसको एनिमेट सीसी में कैसे इंपोर्ट करें, इसके बारे में देखेंगे। ठीक है, ठीक है, देखिए इस प्रकार जो है हमारी ये ऑडासिटी वाली ऑडियो जो थी वो यहाँ पे आ गई है। और एक और यहाँ से जो है लेयर ले लेते हैं और यहाँ पे जो है अपने फ़ोन से जो एडिट की हुई ऑडियो थी उसको भी ला के यहाँ पे जो है रख लेते हैं। ठीक है, तो देखिए हम यहाँ से जो लेयर लिए थे इसको डिलीट कर देते हैं और एक नई फाइल पे जो है बना लेते हैं। और यहाँ पे जो है हम अपनी जो ये देखिए मेरी लेक्सस ऑडियो, ये मेरी वॉइस जो है फ़ोन वाली एडिटिंग है, तो इसको ला के जो है हम यहाँ पे ड्रैग करेंगे इस प्रकार और यहाँ पर भी जो है हम फ्रेम क्रिएट कर लेंगे जहाँ तक मेरी जो है ऑडियो आएगी। ठीक है, हम प्ले करके दिखाते हैं आपको। हेलो दोस्तों, ये एक डेमो रिकॉर्डिंग है। इस रिकॉर्डिंग में हम आपको अपनी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड करें, उसे कैसे एडिट। ठीक है, इस प्रकार जो है हमारी ये फ़ोन वाली एडिटिंग है और ये ऑडासिटी की है। ठीक है दोस्तों, अगर ये वॉइस आपकी यहाँ टाइमलाइन पे ना आए तो यहाँ लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी में यहाँ पे शो होगी। तो आप यहाँ से ड्रैग करके अगर कैनवा पे लाएंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे जो है आपकी ऑडियो आ जाएगी। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।